an all india fact finding team of rights activists belonging to the coordination of democratic rights organizations cdro visited the area in bijapur district of chhattisgarh where 17 adivasis died as a result of firing by crpf forces on the night of June 28, 2012. The team visited the villages of Sarkeguda, Kottaguda and Rajpenta on July 6 and 7 and elicited information about the events. कौन बेटा मरा? नाम क्या था? कितना उम्र का? पढ़ाई करता था? कौन से क्लास? दसवीं से पढ़ा। ऑल थ्री विलेजेस आर स्मॉल सेटलमेंट्स लोकेटेड क्लोज टू ईच अदर एंड इन द ज्यूरिसडिक्शन of the Basaguda police station, which is located about 1 kilometer away. About 60 adivasis of these three villages assembled from around 8 p.m. on June 28 in an open area between Sarkeguda and Kottaguda. मिलजुल के करेंगे बोल के शेर से कर रहे थे और बूटा कटाई 3 साल का पैसा बाकी था वो पैसा सभी गांव वाले मिलकर बांट के वही पैसा से तालाब में मछली छोड़ेंगे बोलकर इस शेर से कर रहे थे। इसी वक्त को इस वक्त पैरिंग की इसलिए इन लोग ये पूरा चारों तरफ घेरे मौज आड़ में इधर था फूट पटा तो पैरिंग चल रहा थी क्या हो इतना तो कोई पैरिंग नहीं हो रहा है इधर उधर गाड़ बाड़ से भाग रहा था उनको पटापट मार दिया। While the meeting was going on, a large contingent of CRPF personnel and Cobra commandos numbering well over 100 cordoned off the area. The first burst was from towards the west and it hit 3 adivasis who died instantly. This was quickly followed by firing from 3 other directions. Terrified villagers began screaming and running. बेटा का नाम क्या था? रामन। कितना साल का था? क्लास एक बच्चे है और बेटी है। मतलब शादी किया था? हाँ। उसके एक छोटी बेटी है। वो दो दे छोटी बेटी वो बेटी। अच्छा वो उसकी पत्नी है? वो पत्नी है। It was clear to the fact-finding team that the peaceful gathering of Adivasis, none of whom carried any firearms, was surrounded by the CRPF and without any warning fired upon indiscriminately. क्या नाम है लड़की का नाम? सरस्वती। तो पिताजी का? राम। तुम पिताजी हो? हाँ। कितना उम्र था? 12 साल का। Six of the dead were minors, including a 12-year-old girl, Kaka Saraswati, daughter of K. Rama. Of the other 5 minors, 2, Kaka Rahul, aged 16, and Madkam Rambilas, aged 16, were studying in class 10 at a school in Basaguda. Both stayed at a hostel in Basaguda and had come home during the summer vacations. It was plain slaughter that night near Sarkeguda. जी 17 ही है।
दो घर के बीच में मारे थे, उसके बाद वो जाके अंदर गिरा, अंदर में पूरा खून फैला हुआ था। उन लोग पहले जो दिल्ली वाले पत्रकार लोग आए, दूसरे दिन 29 को सवेरे जी, तो उन लोग तो पूरा मतलब वीडियो करके ले गए, उनके पास है, लेकिन उन लोग दूसरे दिन आके घर के अंदर वाला भी खोद के ले गए खून को। सीआरपीएफ जी घायल वाले कितने लोग हुए? कितने घायल हुए? 6 लोग। हाँ नाम बताइए। काका पार्वती। लड़की है जी। क्या उसके? 6 आदिवासी वर इंजर्ड इन द फायरिंग। 4 ऑफ देम काका रमेश इज 11 एंड काका पार्वती इज 10। इरपा चिन्नका एज 40 एंड आपका छोटू एज 16 वर एडमिटेड टू हॉस्पिटल्स इन बीजापुर and Jagdalpur and have since returned home after treatment. Matkam Somaya is 30 and Kaka Senti is 19 were taken to a hospital in Raipur and are still undergoing treatment but are out of danger. Among the injured, Kaka Ramesh is 13 and his younger sister Kaka Parvati escaped narrowly. After the firing began, they ran in the direction of their house in Kottaguda and sustained bullet injuries on their left arms. लेकिन उसकी गोली है पैर में। गाय मर गई? दो गाय मर गए और एक सुअर। आप लोग बताइए यहाँ से बासागुड़ा कितना दूर है और ये मैदान में कोई नक्सली रात के आएगा क्या? कितना दूर है? यहाँ से 1.5 किलोमीटर है। और फायरिंग के बाद वो पिटाई कुछ किएगा लोगों को? जी बहुत मारे हैं, जो जो मतलब जिंदा थे ना, जो ठीक थे ना, उनको तो बहुत मारे। लड़की लोगों को भी बाल पकड़ के खींचना, मारना, पीटना, एकदम पता नहीं मतलब बंदूक से भी मारना, मतलब। और यहाँ इनके यहाँ से 30,000 रुपया मिलेंगे। कल क्या नाम है? ये देगा इरफा नारायण जिसको मारे हैं। The same night, the police also stole rupees 30,000 from Irpa Narayan's house in Rajpenta, as well as rupees 2,000 from the house of Matkam Nagesh. Sir, फिर उसके बाद ना कितना देर फायरिंग हुई? मतलब एक घंटा हुआ होगा। लगभग उसके बाद फिर से पूरा गाड़ी मन लेके आए, उसके बाद लाश को भी ले गए, उसके बाद जो लोग यहाँ थे सबको पकड़ के फिर थाना लेके गए। कितने लोगों को ले गए थे थाना? पूरे लोग जितने जन यहाँ थे उतने पूरे गाड़ी लाए थे लेने के लिए। 3 गाड़ी लाए, बड़ा गाड़ी जो उनका जी, ट्रैक्टर भी लाए। दूसरे दिन फिर हम लोग सब गाँव वाले कहे ना, सर The CRPF men camped in the ground that night and took away 15 of the dead to Basaguda the same night and Irpa Ramesh in the morning. Apart from the injured, they also took along with them about 25 villagers who were left off in the evening. The Adivasis went to Basaguda the same day and demanded that the bodies be handed over. Police did so towards evening and the villagers performed their funeral the next day. The body of Irpa Dinesh was not returned to the village since according to the police he was a Maoist. His body was buried near the police station at Basaguda. जिनको
मतलब जिनको जिनको वो मतलब नक्सली करके जिनको ताना के पीछे दफना है ना, उसकी पत्नी और उसके बच्चे लोग कहाँ रहे हैं? किसको नक्सली का के दफनाया है? ये आप लोग देखिए बेद, आप लोग देखिए क्या इसका पति नक्सली हो सकता है? आप ही लोग देखिए इतने इतने छोटे बच्चे को, कोई कोई नक्सली क्या गांव में रहता है क्या घर बना के? इनका नाम क्या है? जानकी। नहीं, इनके पिता का नाम क्या था? हिरपा दिनेश है। एक को तो अब वो बोरिंग गाड़ी में काम करने गया था वो लड़का, वो उनका इनका ड्रेस भी नहीं है, उनका नहीं है, अच्छी लकीर लकीर टेप के वाला पहन के आया था उधर खाम तरफ से लेके आया, उसको पहना था, उसको तो नक्सली साबित करके उसको लाश भी नहीं दिए, वही दफनाए। उसके तो चार बच्चे हैं, एकदम छोटे छोटे हैं। द सीआरपीएफ नाउ सेज दैट सेवन ऑफ द डिसीज्ड मटकम सुरेश, मटकम नगेश, माडवी आयोटू, काका समैया, कोर्सा विजय, मटकम दिलीप एंड इरपा नारायण आर माओइस्ट एंड दैट देर आर वेरियस केसेस ऑफ वायलेंस ऑफ ए सीरियस नेचर लॉस्ड अगेंस्ट देम इन वेरियस पुलिस स्टेशन अक्रॉस छत्तीसगढ़ स्टेट। ये दे सोमा की बीबी है, अभी प्रेग्नेंट में है, कम से कम गेरे हैं तो कम से कम उनको पकड़ के तो ले जाना था। अच्छा, नक्सली है कि किसकी क्या है? किसकी बीवी है ये? सोमा की, सोमा की बीवी। अच्छा अच्छा अच्छा, जो घायल है क्या नाम है? कमला, मरकम कमला। संटी और सोमा को ले गए हैं? जी जी। शांति के तो माँ बाप भी नहीं, अनाथ बच्चा है वो। अच्छा जी। द फिल्म इज ऑफ द ओपिनियन दैट द माउइंग डाउन ऑफ 17 आदिवासी ऑन जून 28 इज ए फॉल आउट ऑफ द करेंट काउंटर इंसर्जेंसी स्ट्रेटेजी ऑफ द गवर्नमेंट इन इट्स फाइट अगेंस्ट द माओइस्ट। दिस इज एन अनएक्सेप्टेबल वायोलेशन ऑफ द राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी। सलाह जुड़ समय जो है ना, सब जो है ना अपने ये यहाँ से पूरे निकल गए आंध्रा। सलवा जुड़ूम समय इधर उधर भाग गए, भागने के बाद फिर ना के मतलब गांव बैठे थे, कितना दिन दूसरे गांव जाएंगे बोल के, दूसरे दिन गांव जाके जिएंगे बोल के, फिर अपने गांव में आके बैठे। बैठने के बाद ना फिर ऐसे हुआ, ऐसे नहीं तो ऐसा नहीं था पाएंगे। दूसरे दूसरे गांव में अब कितना दिन जिएंगे, अपना खेती बाड़ी घर द्वार तो बिछड़ गए, फिर अपने गांव में आके खमा के खाएंगे जिएंगे बोल के फिर अपने गांव में आके बैठे थे। और गांव वाले तीनों गांव वाले मिल के मछली पालन के लिए क्या क्या के लिए बात कर रहे थे, मछली पालेंगे। और ओवर मेनी इयर्स टेरिबल वायलेंस हैज विजिटेड द एरिया, इन पर्टिकुलर आफ्टर अ कॉम्बिनेशन ऑफ द पुलिस एंड क्रिमिनल सलवा जुड़ूम विजिलेंट गैंग्स वर लेट लूज on the Adivasis in South Bastar since 2005. In a 6-month-long reign of terror, residents of all three villages have faced attacks by Salwa Judum gangs, had their houses looted and burnt, as a consequence of which they migrated, many of them to Khammam district in neighboring Andhra Pradesh. In fact, the Adivasis had returned about 3 years ago and were in the process of rebuilding their lives when the June 28 massacre happened. As the team was approaching the three villages, we saw several groups of heavily armed CRPF men in the forest. They viewed us suspiciously but did not intervene in any manner. Their presence, after having been responsible for the bloodshed a week ago, works against normal and fearless functioning of life in the area. The team was witness to relief sent by the government being rejected outright. Angry villagers virtually shouted him and other officials out of Pottegudda. जान बेच के खाया जैसा हो, हम लोग जान बेच के आप लोगों का सामान खाने के लिए, हम लोगों को जीने के लिए खाना नहीं मिल रहा था, हम लोगों को पहनने के लिए कपड़ा नहीं मिल रहा था।
तब क्यों नहीं जाते? उन लोग जनता नहीं है, वो लोग नक्सली है। नक्सली लोग को ले जाके दो, यहाँ कोत्तागुड़ा में कोई जनता नहीं है, ये लोग सब नक्सली है। आप लोग क्या समझ के लाए? नक्सली को देने देंगे बोल के लाए? तो गांव वालों को लाज कर ले, वो लोग तो 17 लोग नक्सली थे, असली नक्सली, कट्टर नक्सली थे उन लोग। उन लोग जनता थोड़ी ना है, उन लोग जनता नहीं है, उन लोग पढ़ने वाले बच्चे नहीं है। वो छोटी लड़की थी ना, वो मतलब चढ़कर चढ़कर मतलब क्या भाषण दे रही थी, इसलिए उनको पहले मारा गया है। वो असली नक्सली थी। छोटी बच्ची कभी नक्सली रहेगी? वो 12 साल की भी नहीं थी होगी। आप लोग बताइए, उन लोग सब नक्सली है। नक्सली को कोई देता है क्या राशन पानी? जब नक्सली को मारने पर नक्सली को कोई राशन पानी देने आता है क्या? आप लोग बोलिए, आप लोग बोलिए। जब तक हमारे लोग यहाँ नहीं आएंगे, हम लोग को नहीं चाहिए आप लोग का राशन पानी, आपका मदद भी नहीं चाहिए हम लोग को। नकली कपड़ा नहीं, ऐसा वाले नकली होते हैं। लड़े मत या नाला लड़े माय, नकली बोली चल लड़े माय, बोली चल लड़े माय, जाते लड़ा बेकार चले इलान क्या करते ना बोली करते बोली करते हम लोग का तो मन मना माय एक माय ठक्कर बात दो बात दो हेडक्वार्टर बीजापुर में बीजापुर में मिस्टर कुरुवंशी जी जी हैज गवर्नमेंट पास्ड एनी जीओ फॉर दिस न्यूज वगैरह में आया है कि उन्होंने ये किया है, जो जुडिशियल इंक्वायरी का आदेश किया है, न्यूज वगैरह सुनने को मिला है, पेपर में भी आया है। क्या है वो न्यूज आइटम में? जुडिशियल इंक्वायरी का है, तो हाईकोर्ट का जज करेंगे, इंक्वायरी करेंगे, उसके बाद जो भी होगा गवर्नमेंट कार्रवाई करेंगे। नहीं, हम लोग तो ये थोड़ा सामान उपलब्ध कराना चाह रहे थे, ये कपड़े बर्तन वगैरह कुछ। दे आर रिफ्यूजिंग? हाँ, रिफ्यूजिंग, दे आर रिफ्यूजिंग। यू ऑल्सो बॉट अ मेडिकल टीम विद यू? मेडिकल डॉक्टर भी है? डॉक्टर तो नहीं, हमारे यहाँ क्या है, डॉक्टर के बहुत कमी है। Functionaries of central and state government keep stating from time to time that Maoism is not merely a law and order problem, but as one having strong socio-economic roots. However, in practice, Maoism is being treated as nothing but an outbreak of mere criminality, and deployment of killer security forces is seen as the only solution. The policy of brutal suppression must end. It is not our case that the police must turn a blind eye to violence by the Maoists. The police must carry out the task of prevention and investigation of crime, but they must do so fully respecting people's rights and must function strictly within the ambit of law. Governments must adopt a political approach to the Maoists in place of the policy of violent suppression that has been the state's principal response all these many years. ये
नाम क्या? समय। समय? हाँ। और तेरा गांव घर कहाँ है? उधर। उधर है? कौन सा क्लास में है? मैं। हाँ। स्कूल में जाता है ना? नहीं जाता। क्यों नहीं जाता? हैं? ओए। तू स्कूल में क्यों नहीं जाता है? पढ़ाई बंद किया तू? हाँ। हैं? किसलिए? कौन सा क्लास तक गया? बासगोड़ा। हैं? बासगोड़ा। बासगोड़ा में? हाँ। कौन सा क्लास तक पढ़ाई किया? और उसके बाद बंद किया? हाँ। अभी वापस जाना है क्या? नहीं। क्यों? భావజాలమంతా భావాలుగానే ఉన్నంత కాలం భావాలం కిందికి వస్తుంది. చైతన్యం కూడా చాలా ఉంటుంది. ఆచరణకు దారి తీయని చైతన్యం. అయ్యా అసలు ఇక్కడ అవన్నీ లేదు.